हेलो एवरीवन। तो बहुत बहुत स्वागत है यार आपका अपने यूट्यूब चैनल वर्टेक्स ग्रुप में। तो दोस्तों, कल से जब से 2-3 दिन से सुप्रीम कोर्ट का जो जूनियर कोर्ट असिस्टेंट की जो एग्ज़ाम डेट आई है, तब से स्टूडेंट के मन में एक बहुत बड़ा डाउट है। और वो डाउट ये है कि सर टाइपिंग टेस्ट में क्या होगा, कितनी स्पीड, कितनी एक्यूरेसी, क्या चाहिए। तो देखिए, सारी चीज़ें मैं डिस्कस करने वाला हूँ इस वीडियो में, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, ठीक है। जब ही सारे डाउट आपके क्लियर हो पाएंगे, ठीक है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो सबसे पहले टाइपिंग टेस्ट। अब एक चीज़ और देखिए, 2 डेट आई हैं हमारे पास एग्ज़ाम के लिए, 26 सितंबर और 27 सितंबर। इन्हीं दोनों दिन एग्ज़ाम होना है, ठीक है। 26 में हो या 27 में हो, ठीक है। हो सकता है दोनों दिनों कुछ कैंडिडेट का 26 में हो, बाकी कुछ कैंडिडेट का 27 में हो। लेकिन एक चीज़ याद रखिए, टाइपिंग जो हमारा होगा और जो हमारा रिटन टेस्ट है वो एक ही दिन होगा, ठीक है ना। एक ही दिन होगा, पहले टाइपिंग हो बाद में रिटन, या पहले रिटन टाइपिंग, वो चीज़ दूसरी है। वो हमें शायद एडमिट कार्ड में पता लगे या वहीं पर जाकर पता लगे। लेकिन जो हमारी टाइपिंग की जो दिक्कत है, जो कैंडिडेट्स कर रहे हैं, तो उसी को देखिए मैं आपको बताने वाला हूँ। पहली चीज़ जो आरटीआई के हवाले से हमें मिली है वो ये है कि 900 वर्ड्स आएंगे टोटल स्क्रीन पर। उनको लिखने के लिए 10 मिनट का आपको टाइम मिलेगा। अब देखें 90 का, अगर हम देखें तो 90 की स्पीड बननी है, तो 90 तो किसी की होगी नहीं। तो यहाँ ये मत कहने लग जाना कि सर वर्ड ख़त्म हो जाएंगे तो फिर दोबारा रीस्टार्ट करें, क्योंकि देखो इतनी स्पीड नहीं हो सकती किसी की कि 990 की स्पीड आ रही हो, ठीक है, वो भी एग्ज़ाम प्रेशर में। दूसरी चीज़ इतना होगा, एक चीज़ उन्होंने हमें मेंशन कर रखी थी एक्यूरेसी के बारे में, 3% का एरर चलेगा, यानी 97% एक्यूरेसी होनी चाहिए। अब आप एक चीज़ देखिए, यहाँ पर 900 जो ये है ना, 900 टोटल वर्ड है। उन्होंने हमसे मांगी कितनी स्पीड है, 35 वर्ड्स पर मिनट। अब एक चीज़ देखना, मान लीजिए आपने 10 मिनट के अंदर 360 वर्ड्स लिख दिए, 360 वर्ड टाइप कर दिए, और आपके एरर कितने हो गए, 15 एरर हो गए आपके, 15 एरर हो गए। लेकिन उन्होंने क्या कहा है, एक्यूरेसी कितनी होनी चाहिए, 97%। यानी एरर कितना होना चाहिए, केवल 3% का एरर होना चाहिए। लेकिन अगर मैं 360 का देखूं और इसका 3% एरर देखूं, तो सीधा सीधा 3.6 इंटू 3, यानी कि 10.8, मानकर चलिए 11। मैं यानी ज़्यादा से ज़्यादा 11 वर्ड गलत कर सकता हूँ, लेकिन मेरे यहाँ कितने हो गए इस केस में, 15। तो मेरा सिलेक्शन नहीं होगा, मेरा टाइपिंग टेस्ट फेल हो जाएगा। समझ में आ रही है आपके चीज़। यानी अगर आप मानकर चलिए 10 मिनट में 350 वर्ड्स लिखते हैं और आपकी गलती कितनी है, 10, ठीक है। तो यानी एक्यूरेसी कितनी चाहिए, 97%। यानी एरर कितना होना चाहिए, 3.5, 10, यानी 10 वर्ड्स आप गलत कर सकते हैं। हाँ, हमारे 10 ही हुए हैं, तो यहाँ हमारा सिलेक्शन हो जाएगा। अब मान लीजिए आपने 10 मिनट में लिखे हैं 400 वर्ड्स, यानी आप एरर कितना कर सकते हैं, 12, यानी 12 गलतियाँ कर सकते हैं आप। अब गलतियों में कॉमा, स्पेस, स्पेलिंग सब चीज़ होती है, कैपिटल स्मॉल लेटर सब। 400 आपने वर्ड लिखे, 12 आपने गलत लिख दिए, चल जाएगा। लेकिन 400 वर्ड लिखे, 12 से ज़्यादा गलती हो गई, 13, 14 या और ज़्यादा, तो सिलेक्शन नहीं होगा। ऐसे ही 450 जब आप करेंगे तो वहाँ 13.5, यानी मान कर चलिए 13 ही कर लीजिए, राउंड ऑफ में इतनी गलती कर सकते हैं। 500 में 3%, यानी 15 गलती कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें होने वाली हैं आपके टाइपिंग टेस्ट में, ठीक है ना। एक और चीज़ जो पूछने के, सर पेपर टू स्क्रीन होगा या स्क्रीन टू स्क्रीन, तो देखिए जैसा भी लास्ट हुआ था इलाहाबाद हाई कोर्ट का, उसी के अकॉर्डिंग होगा, और ये स्क्रीन टू स्क्रीन रहने वाला है। स्क्रीन टू स्क्रीन ही होगा ये वाला आपका रिटन, ये जो टाइपिंग टेस्ट होगा स्क्रीन से स्क्रीन में ही होगा। स्क्रीन में ही आएंगे आपके 900 वर्ड्स, और वही आपको टाइप करने हैं। टोटल 900 आएंगे, लेकिन 900 तो बहुत मुश्किल है। ज़्यादा से ज़्यादा कोई कैंडिडेट 600 या 650 के आसपास तक ही जा पाएगा, मैक्स टू मैक्स, इससे ऊपर नहीं पहुंच पाएगा, ठीक है ना। तो स्क्रीन टू स्क्रीन होगा, 900 होगा। टाइपिंग टेस्ट, रिटन एग्ज़ाम एक ही साथ होगा। तो उम्मीद करता हूँ सारी आपकी यहाँ पर हो गया होगा, क्योंकि
एक्यूरेसी मैंने आपको बता दिया, एरर भी मैंने आपको बता दिया, कितने वर्ड हैं वो भी मैंने आपको बता दिया। तो मोस्टली सारी चीज़ें मैंने इसमें कवर कर दी, ठीक है ना। तो अभी अगर जिन स्टूडेंट्स की स्पीड अभी भी अगर 25-30 वर्ड है तो वो इंक्रीज़ करके उसको ले जा सकते हैं। बस आपको ध्यान क्या रखना है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा टाइम जो है अपना वो टाइपिंग में देना है, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा टाइम 1 घंटे दिन में, 2 घंटे दिन में, या 3 से 4 घंटे भी दिन में आप टाइपिंग कीजिए, क्योंकि अगर टाइपिंग ही क्लियर नहीं होगी तो रिटन टेस्ट का तो कोई मैटर रह ही नहीं जाएगा, है ना। रिटन टेस्ट को तो कोई पूछेगा ही नहीं फिर। तो इसलिए अपना आराम से अपनी टाइपिंग कीजिए, रिटन टेस्ट की भी तैयारी करते रहिए। तो उम्मीद करता हूँ सारे डाउट्स क्लियर हुए होंगे। तो चलिए, बाकी कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं, या तो ज़रूरी लगा तो उसकी भी सेपरेट वीडियो बना दूंगा, या वहीं पर आपका जवाब दे दूंगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चैनल पर नए हैं तो डू सब्सक्राइब योर वेरी ओन यूट्यूब चैनल वर्टेक्स ग्रुप। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, हैव अ नाइस डे।